अगर आप एक टैबी कैट पालने का सोच रहे हैं तो ये 3 बातें आपको जरूर पता होनी चाहिए, क्योंकि ये हमेशा सरप्राइज मोड में रहती है। नंबर 1, ये हर चीज में घुस जाती है। कोई चीज सुरक्षित नहीं रहती। दराज, बैग्स, बैकपैक, खाना, सब कुछ। ये हर नई चीज की इन्वेस्टिगेशन ऐसे करती है जैसे वो कोई इंटरनेशनल थ्रेट हो। नंबर 2, ये आपको सबसे अच्छे तरीके से मैनिपुलेट करती है। इसे अच्छे से पता होता है कब घूरना है, कब म्याऊं करना है और कब ड्रामेटिक अंदाज में फर्श पर गिर जाना है। नंबर 3, इसे सुकून का मतलब ही नहीं पता। टैबी कैट घंटों एक पुराने कालीन की तरह सो सकती है और फिर अचानक मिसाइल की तरह एक्टिव हो जाती है। फिर हर जगह दौड़ने लगती है, चीजें गिराती है और गायब हो जाती है। आप इसके मालिक नहीं होते, आप इसकी पसंदीदा टेरिटोरी होते हैं।